अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन। मिस्टीरियस स्टोरी उर्दू एंड हिंदी में आप सभी को खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक हॉन्टेड पोल्ट्री फार्म की स्टोरी सुनाने वाला हूँ, जो इससे पहले शायद ही आपने सुनी हो। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा नाम सलमान है। मेरा एक पोल्ट्री फार्म था। ये वाक़या 2008 में मेरे साथ पेश आया। मैं मुख्तलिफ दुकानों पे मुर्गी सप्लाई किया करता। मैं देर रात तक लोगों को मुर्गी सप्लाई करता। मेरी एक आदत थी कि मेरे फार्म में जो भी मुर्गी बीमार या मरी हुई होती, मैं उसे भी अपने ट्रक में डाल देता और वापसी में अक्सर मेरा गुज़र एक सुनसान रोड से होता। मैं इन बीमार और मरी हुई मुर्गियों को वहाँ डाल देता। एक रात जब मैंने इस रोड पे अपना ट्रक रोका, मैंने अपने ट्रक से 2 बीमार मुर्गियां निकाली तो अचानक वो मुर्गियां ज़ोर ज़ोर से फड़फड़ाने लगीं। मैंने सोचा अभी तो ये मुर्गियां बिल्कुल बेजान पड़ी थीं, अचानक इन्हें क्या हो गया है। कि अचानक मुझे इस रोड के साइड पे जो झाड़ियां बनी थीं वहाँ से सरसराहट की आवाज़ आने लगी। मैं इस झाड़ी की तरफ ही देख रहा था, तभी वहाँ झाड़ियों में एक औरत नज़र आई। उसका चेहरा साफ नज़र नहीं आ रहा था। मैं इन मुर्गियों को साइड पे डालने ही वाला था कि उस औरत ने मुझे गर्दन के इशारे से मना कर दिया कि मैं उसे ज़मीन पे ना डालूं। इसने अपने दोनों हाथ मेरी तरफ किए और हाथ के इशारे से कहने लगी कि ये मुझे दे दो। मैंने इस औरत को आवाज़ देकर कहा, मैं ये मुर्गी तुम्हारी तरफ फेंक रहा हूँ, इसे पकड़ लो और अभी जाना नहीं, मेरे पास 2 और मुर्गियाँ हैं। मैंने ज़ोर से एक मुर्गी उसकी तरफ उछाल कर फेंकी। वो मुर्गी बजाय उस औरत के पास गिरने के हवा में तेज़ी से अपनी जान बचाने के लिए उड़ने की कोशिश करने लगी। वो औरत इतनी तेज़ी से हवा में उड़ी और इस मुर्गी को पकड़कर ज़मीन पर आ गई। ये मंज़र देखकर मैं काफ़ी घबरा गया और दूसरी मुर्गी जो मेरे हाथ में ही थी उसे वहीं छोड़कर ट्रक में बैठा और वहाँ से निकल गया। मेरे घर के पास एक बाबा का मज़ार था। वहाँ के खादिम से मैंने ये सारे वाक़या का जिक्र किया। उन्होंने बताया कि वो एक चुड़ैल है जिसे अपनी भूख मिटाने के लिए इन मुर्गियों की ज़रूरत पड़ती है। मैंने खादिम साहब से कहा मैं आज के बाद वहाँ मुर्गी नहीं डालूँगा, जिस पर खादिम साहब ने मुझे डांटा और कहा तुम अब रोज़ वहाँ मुर्गी डालना, क्योंकि तुम्हारे वहाँ मुर्गी डालने से अगर इन जिन्नातों का पेट भरता है तो ये अच्छी बात है। अगली रात मैंने अपने दोस्त को साथ लिया और इसी सुनसान रोड पर अपना ट्रक रोक दिया और फिर मैंने ट्रक से कुछ मरी हुई मुर्गी निकाली और हाथ में लेकर खड़ा हो गया। मेरे दोस्त ने कहा तुम मुर्गी हाथ में लेकर क्यों खड़े हुए हो, साइड पे डालो और आ जाओ। मैंने कहा ठहरो, अभी इन मुर्गियों को कोई लेने आने वाला है। इससे पहले मेरा दोस्त ये पूछता कि कौन लेने आने वाला है, इतने में वो औरत झाड़ियों में से निकलती हुई आ गई। मेरे दोनों हाथों में 2 मरी हुई मुर्गियां थीं। मैंने अपने हाथ इस औरत की तरफ किए। उस औरत ने वहीं खड़े खड़े अपने दोनों हाथों को इतना लंबा किया और मेरे हाथ से मुर्गी लेकर वापस पीछे कर लिए। ये मंज़र देखकर मेरा दोस्त जो ट्रक में बैठा था वो वहीं बेहोश हो गया। सुबह जब उसे होश आया तो उसने कहा मैंने आज से पहले ऐसा भयानक मंज़र नहीं देखा। मैंने ये सारी बात खादिम साहब को बताई तो उन्होंने कहा तुम उस चुड़ैल के वहाँ आने का इंतज़ार मत किया करो, साइड पे मुर्गी डालकर निकल जाया करो। इस वाक़ये के बाद मैं इस रोड के साइड पे मुर्गी डाल दिया करता। इस बात को 1.5 साल गुजर गया। एक दिन मेरे दिल में ख्याल आया कि इतना टाइम गुजर गया है कि अब भी वो चुड़ैल वहाँ आती है। एक रात मैं कुछ मरी हुई मुर्गियाँ लेकर इस रोड पे खड़ा हो गया। कुछ देर बाद मुझे झाड़ियों में से किसी के गुर्राने की आवाज़ आने लगी। मैं उन झाड़ियों की तरफ ही देख रहा था।
کہ تبھی وہاں سے ایک بہت بھیانک شکل کا ایک جن باہر آیا، جسے دیکھ کر میرے پسینے چھوٹ گئے۔ میں نے خاموشی سے وہ مرغیاں ایک سائڈ پر رکھیں اور ٹرک میں بیٹھ کر نکل گیا۔ میں نے یہ بات خادم صاحب کو بتائی۔ انہوں نے کہا اچھا ہوا تم نے وہ مرغیاں سائڈ پر رکھ دیں، اگر تم اسے وہ پھینک کر دیتے تو شاید اس جن کو غصہ آ جاتا تو وہ تمہیں اسی وقت جان سے مار دیتا۔ اس واقعے کے بعد میں نے دوسرے شہر میں اپنا کاروبار شروع کر دیا اور اس جگہ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ اگر آپ کو میری یہ ہانٹیڈ پولٹری فارم کی سٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو کی آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے۔ تھینکس فار واچنگ۔